नमस्कार दोस्तों, मैं राम निरंजन स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल में। आज मैं आपको चाइना में दिखाने वाला हूं एक बहुत ही गजब की चीज़। वो है मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं जो बोट शो यहाँ पे चल रहा है। बहुत सारी बोट यहाँ पे लगी हुई है। हर साल ये होता है, 1 से 4 तारीख तक नवंबर में ये चल रहा है और आपको देख के बड़ा मज़ा आएगा। यहाँ पे बहुत सारी आपको नई नई चीज़ें देखने को मिलेगी। तो आओ मैं आपको यात्रा करवाता हूँ। आपको बेड़ा उठाया चाइना घुमाने का, तो आओ चले फिर, आ जाओ। अभी हमने भाई सिक्योरिटी को क्रॉस कर दिया है। यहाँ सिक्योरिटी थी, आपको पहले से रजिस्टर करना पड़ता है तब आप अंदर आ पाते हो, अदरवाइज आपको अंदर नहीं आने देते। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ बहुत सारी चीज़ें, देख करके आप हो जाएंगे सरप्राइज़, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। देखी है तो इस तरीके से नहीं देखी जैसे आज मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलो। आप देख पा रहे हैं ना, हरी हरी गाड़ी सी दिख रही है भाई साहब। ये है ज़मीन पे भी चल जाती है और ये पानी में चलानी होती है तो पानी में भी चल जाती है। तो मतलब दोनों जगह चलाने के लिए आपको ये हरी वाली जो गाड़ी पीछे है दिख रही है, ये काम में लेनी होती है। बड़ी अच्छी टेक्निक है, अच्छा लगा इसको देख करके। इसके फीचर्स भी देखे मैंने और बड़ी अच्छी चीज़ है। और भी आपको मैं घुमाता हूँ, मेरे आसपास आपको चीज़ें देखने को मिल ही रही होगी, आप देख भी सकते हैं। हर तरफ बहुत सारे बोट लगी हुई है। तो चलो आगे घुमाता हूँ।
गुड मॉर्निंग